और ये घूर रहा था, मतलब नाक से आवाज निकाल रहा था ऐसे। तो लेपर्ड को लगा कि मेरे जैसा कौन, और इसलिए उसने 7 आदमी में से बीच के आदमी जो ये आवाज निकाला था उस पर उसके भी नाक पर हमला, और ये घूर रहा था, मतलब नाक से आवाज निकाल रहा था ऐसे। तो लेपर्ड को लगा कि मेरे जैसा कौन, और इसलिए उसने 7 आदमी में से बीच के आदमी जो ये आवाज निकाला था उस पर उसके भी नाक पर हमला।